हाल है, नज़र आ रहा है कुछ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? ठीक है, ठीक ठाक हैं, तबीयत से ठीक है। मैं हूं जवाद अहमद और आप सबको एक दफ़ा फिर से दोबारा एक साल बाद के बाद व्लॉगिंग चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूं। इंशाअल्लाह आपसे व्लॉग जो है वो डेली प्रॉपर बनेंगे। और सुबह का टाइम है, तकरीबन 8 बज के तकरीबन 8:30 के करीब टाइम है। यूनिवर्सिटी में पहुंच चुका हूं और यूनिवर्सिटी के हाल लेके इतनी सर्दी है, इतनी ठंड है, लेकिन मौसम बड़ा प्यारा है। मतलब ठंड जो है ना, मतलब ऐसे लग रहा है जैसे बंदा मरीन में आ गया हो। बर्फ़बारी नहीं हो रही, बाकी ये देखें रोड बिल्कुल सुनसान और क्या धुंध है, फुल धुंध है। इंशाल्लाह मिलते हैं आज के व्लॉग में। आगे देखते हैं कि क्या क्या सीन होने वाले हैं। बेसिकली लेक्चर है हमारे, 2 लेक्चर हैं, 2 लेक्चर के बाद फिर 3 लेक्चर फ्री हैं, फिर 2 लेक्चर हैं। तो देखते हैं उसमें क्या क्या एक्टिविटीज़ होती हैं। लड़के आते भी हैं या इतनी ठंड में या नहीं आते, ये सारा आज के व्लॉग में हम दिखाएंगे। और आज से डे 100 चैलेंज शुरू और 100 व्लॉग्स हम इस यूट्यूब चैनल पे लाजमी अपलोड करेंगे। आप लोगों ने सबसे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन दबाना है, ताकि आपको डेली जो है व्लॉग वो मिलता रहे। ठीक है, थैंक यू। मिलते हैं अब क्लास में। हाँ जी भाई, ब्लॉक में आ गए हैं। ब्लॉक जो है अभी तक बंद है, तो बाकी कुछ लड़के आने वाले हैं, देखो आ जाते हैं तो कोई सीन करते हैं। फिर ठंड बहुत है यार, ये देखो बहुत ही ठंड है, बहुत ठंड है। ओए ये आ गया कोई, पता नहीं कौन है। ओह ये तो लुकमान भाई है। लुकमान भाई ठंड कैसे है? बिल्कुल बर्फ जैसा बर्फ भारी हो रही है भाई। लुकमान भाई ना ऐसे उसका मास्क ऐसे ठंडा, बालों पे बर्फ भारी हो रही है भाई। मैंने अभी कहा था ना बर्फबारी नहीं हो रही, तो बर्फबारी भी हो रही है। चलो खैर देखते हैं। ये देख बर्फानी 999 भाई, आज सब्सक्राइबर जो हैं वो पूरे होने वाले हैं, तकरीबन 1000। मैं कोई वीडियो नहीं बना रहा। हमने स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा के रख दी है, जैसे ही कंप्लीट होंगे तो हमें पता लग जाएगा भाई 1000 हो गए हैं। और जवाब में इसके बाद लिए भाई कोरमा पार्टी। ओबे कोरमा नहीं, एक वो क्या कहते हैं, कप केक खिलाऊंगा, एक कप चाय पिला दिया बस। नहीं भाई 70 रुपए की है, 50 की है, 60 की है, 50 की है, यहीं की बाहर से यूनिवर्सिटी की। यूनिवर्सिटी वाली पीने की होती है भाई। 999। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। नहीं गाली नहीं। ओ यार हो जा भाई, तेरा नेट खराब है। नहीं गाली नहीं। ओ यार हो जा भाई, तेरा नेट खराब है भाई। 101 ये मैंने दोबारा की। आज मैंने वो कभी जलाई आग या ऊपर से आग तो नहीं जली, जल पड़ी है। बंदे जल गए। बंदे किधर गए? आग नहीं जली। हर वक्त फकीरों वाले काम करते रहते हो। बहुत कम बचे हैं और ये भाई लेक्चर हो गया खत्म और हम चल रहे हैं पूरा राउंड लगाने के लिए। यहाँ से जाएंगे तकरीबन 1 किलोमीटर, वहाँ से चाय पियेंगे, बिरयानी खाएंगे, फिर ऊपर वाला राउंड पूरा लगा के फिर जो है हम पहुँचेंगे वापसी यूनिवर्सिटी में। वापसी यूनिवर्सिटी पहुँचने के बाद भाई घर चले जाएंगे। मिलते हैं फिर आगे खाने पे। खाने के लिए खाना कौन खिला रहा है? आज है जी बर्थडे भाई की बर्थडे है भाई। और ये भी कंट्रीब्यूशन नहीं है, गुज्जर साहब करेंगे। ये हमें सुबह पता लगा, कल गुज्जर की थी। फूल तोड़ते हैं और फिर
भाई ये फूल तोड़े हैं, ये पूरा जो है ना बाग है फूलों का। उबैद किधर जा रहा है? ये है अभी था भाई। यार बड़े प्यारे फूल है, मैंने एक तोड़ा है ये वाला, छोटी सी कलियां, इसके साथ दो और कलियां हैं, 2 कलियां शहीद होगी। नहीं नींबू तो बहुत है। ज्वाइन किया राशिद ने। राशिद ए मेटाला दरमियान वाला गुज्जर साहब द ग्रेट। बिरयानी मंगाओ गुज्जर। ओए तेरी नजर आ रही है। ये भाई हमने ना उस वक्त तोड़े हैं नींबू, और ये सुबह सलाद बना के मुझे लगा ओए घर जाके बेची, घर जाके बेची इसको। ये अच्छा स्पेशल लेके नहीं आया जो लेने गया था राशिद। अब ठीक है। बिरयानी आ गई है, बिरयानी खा के फिर मिलते हैं आपको। कल की है वो आ जाता है, अभी चाय का इंतज़ार हो रहा है भाई, और राशिद का भी साथ में। राशिद आया, राशिद पहले चला गया था वापस हॉस्टल में, तभी फिर आएगा थोड़ी देर में। हाँ जी, अब्बू जी का वेट कर रहे हैं, आ जाए तो फिर घर के लिए निकलते हैं। बाकी जो है घर का सीन है जो आपको दिखाते हैं चल के थोड़ा सा। बाकी अगर ना दिखा सके तो अब तक के लिए वीडियो जो है वो एंड कर देंगे। अदरवाइज़ कोई सीन हुआ तो फिर वो आपको जो है वीडियो में इंशाल्लाह दिखा देंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं घर जाके।